Good morning. How are you all? Fine. Okay. So children, today we are going to study subject grammar of class 4. Okay? Yes. So in the previous lecture, we have completed chapter 21. Now we are moving further with the next chapter, chapter 22, idioms, proverbs and ages. Okay? Now see, an idiom is an expression of a group of a word in a fixed order that has a particular meaning. Idioms ka matlab kya hota hai? कोई चीज़, कोई सेंटेंस तुमको दिया हुआ है, उसका पर्टिकुलर मीनिंग जो निकलता है, दैट इज नोन एज इडियम्स. ओके, इन अदर वर्ड्स, इडियम्स हैव फिगरेटिव मीनिंग्स एंड नॉट लिटरल वंस. क्लियर? सी, टीना लव्ड ऑल द डॉग्स, एग्जांपल दिया हुआ है. टीना लव्ड ऑल द डॉग्स बट ऑल द पॉटर वॉज द एप्पल ऑफ हर आईज. ओके, सी, अब है मैच द फॉलोइंग, उनको उस इडियम्स दिए हुए, मैच द इडियम्स विद देयर मीनिंग्स. अब फर्स्ट तुमको दिया हुआ है एट द ड्रॉप ऑफ अ हेड. ओके, फर्स्ट तुमको दिया है एट द ड्रॉप ऑफ द हेड. उसके लिए हम मीनिंग क्या निकालेंगे? एट वंस, विदाउट हेजिटेशन. ओके, एडवांस विदाउट हेजिटेशन. ओके, उसका मीनिंग है अब फील अंडर द वेदर. फील अंडर द वेदर, तो फील अनवेल. फील अंडर द वेदर मतलब क्या होता है? जब वेन वेदर चेंजेस, राइट? जब वेदर चेंज होता है तो हमको अच्छा नहीं लगता है. वेन वी डोंट फील वेल, ओके, वी हैव फीवर, या फिर वायरल होता है, वायरल फीवर हो जाता है, यस, कोल्ड होता है, दैट इज. सो फील अनवेल, क्या लिखेंगे? फील अनवेल. ओके, अब देखो थर्ड नंबर में क्या है? अ पीस ऑफ अ केक. अ पीस ऑफ अ केक के लिए हम क्या करेंगे? समथिंग दैट इज इजी और सिंपल. समथिंग दैट इज इजी और सिंपल. ओके, क्लियर? नाउ सी नेक्स्ट व्हाट इज गिवन. See eye to eye. See eye to eye का मीनिंग क्या होता है? Agree about something. Eye to eye means हम किसी, कोई हमको कुछ बोलता है, उसकी चीज से हम agree है. Means I say something to you and you agree with that. तुम लोग मान रहे हो, वो चीज को agree कर रहे हो. That is meaning of eye to eye. Okay? So agree about something. क्या बोलेंगे हम? Agree about something. Okay, understood. अब देखो next क्या है, fifth number, raining cats and dogs. So fifth number में क्या हम लगाएंगे? Raining heavily. Okay, clear up till this. अब देखो next क्या है, cry over split milk. Cry over split milk means complain over a past loss. So you will write like this. Complain over a past loss. Clear? अब देखो seventh number क्या है, to make a long story short. So come to point, leave out details. To a short story means अगर हमको कुछ चीज बोलनी है, so हमको directly बोला, हम उसकी details नहीं दे रहे. If we say it in a directly, so that is a to make a long story short. Story को short करना है, समझ आया? अब देखो next क्या है, page 103 पे, use the idioms in exercise A to complete the sentences. Exercise A में जो तुमको idioms ये दिए हैं, उनको तुमको यहाँ पे करना है. First one क्या है? You were careless and lost your phone. Now forget about that is a no point in. अगर हमारा फोन खो गया है किसी का, तो वो क्या करता है? They cries, right? So यहाँ पे कैसे है? हम लिखेंगे क्या? Crying over a split milk. समझ में आया? Clear after this? अब देखो next. Dash, the boy was accused of cheating in the exam and suspended from a school for a week. To make a long story short. Okay,
to make a long story short. Understood? Now see, my mother has been dash since the beginning of May. May ki beginning se meri mama feeling well nahi kar rahi hai. So hum kaun sa number likhenge? This one, feeling under the weather. Second number ka jo idiom tumko diya hua hai, wo tum log likhoge third number mein. Okay, idiom. Ab hai four number mein. Once in a blue moon. Once in a blue moon does an ordinary citizen get the opportunity to address the council of ministers. So once four number mein kaun sa wala likhenge? Eight number ka idiom. Eight number ka ye jo idiom hai, meaning wala, that you will write it in a four number. Okay, आप देखो meaning क्या है. Next fifth number. When we heard the news of your accident, we rushed to the hospital at the drop of head. Drop of head means हमें यहाँ पे सीखा था once without hesitation. बिना किसी देरी के जब हम किसी का एक्सीडेंट के बारे में सुनते हैं, ओके, देन वी रन टू हॉस्पिटल. हम डायरेक्टली हॉस्पिटल चले जाते हैं. यस, सो उसका मीनिंग क्या हुआ? व्हेन दे हर्ड अबाउट द एक्सीडेंट दे रन टू द हॉस्पिटल. सो फिफ्थ नंबर में कौन सा लिखेंगे? फर्स्ट नंबर में. ओके, नेक्स्ट डे आई विश वी कुड सी आई टू आई अबाउट द मैटर, बट आई एम नॉट गोइंग टू ट्राई अ परसुएड यू एंड ओवर. सी, यहाँ पे कौन सा है? सी आई टू आई. सी आई टू आई का मतलब मैंने तुमको क्या समझाया था? व्हाट आई हैव टॉट? फोर नंबर, सी, एग्री अबाउट समथिंग. हम किसी चीज के लिए एग्री करते हैं. सो इन द सिक्स नंबर यू विल राइट फोर्थ वन. क्लियर? देखो अब क्या है. इट हैज बीन रेनिंग कैट्स एंड डॉग्स सिंस मॉर्निंग एंड ऑल द रोड्स एंड फ्लडेड. तो सेवन में तुम क्या लिखोगे? रेनिंग कैट्स एंड डॉग्स. अब एट नंबर क्या है? आई फाइंड इंग्लिश ग्रामर अ पीस ऑफ केक, आई विश अदर सब्जेक्ट्स वेर एज सिंपल. क्लियर? अब देखो क्या है. चूज द सूटेबल प्रोवर्ब फ्रॉम दोज गिवन बिलो इन द ब्रैकेट ईच. तुमको ब्रैकेट में ही लिखना है. देखो क्या है. डोंट कीप प्रॉमिस टू गिव अप योर बैड हैबिट्स इफ यू आर सिंसियर देन डू इट. सो उसके लिए हम कौन सा प्रोवर्ब यूज कर सकते हैं? यहाँ पे देखो थर्ड नंबर में, एक्शन स्पीक्स लाउडर देन द वर्ड्स. यस, हम किसी चीज को करके दिखाते हैं वो ज्यादा मैटर करता है. सो इन दैट वन यू विल पुट वन नंबर. ओके, नेक्स्ट एक्सरसाइज में तुम लोग जो थर्ड नंबर का सेंटेंस है वहां पे वन नंबर, इसके लिए तुम ये प्रोवर्ब यूज करोगे. सेकेंड है, आई विश द वेकेशन कुड गो ऑन फॉरएवर, बट ऑल ऑफ अस हैव टू गेट बैक टू स्कूल और वर्क, तो ऑल गुड थिंग्स कम टू एन एंड. उसका मतलब क्या हुआ? ऑल गुड थिंग्स कम टू एन एंड. सो इन दैट वन यू विल पुट सेकेंड प्रोवर्ब. ओके, प्रोवर्ब्स का मतलब क्या होता है? जो तुम लोग क्लास में सुन रहे हो ना, ऑनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी, टिट फॉर टैट, एन एप्पल गिव्स अ डे, डॉक्टर अवे. यस, सो दैट आर नोन एज द प्रोवर्ब्स. तो यहाँ पे तुमको जो सेंटेंसेस दिए उस चीज के लिए मीनिंग्स तुमको सेम करके यहाँ से प्रोवर्ब्स चूज करने हैं. अब देखो थर्ड क्या है. आई नो यू वॉन्ट टू बी एन एक्टर, बट एटलीस्ट कम्प्लीट योर स्टडीज बिफोर यू गो ऑफ टू मुंबई टू ट्राई योर लक. सो इन थर्ड वन व्हाट यू आर गोइंग टू यूज? डोंट पुल योर एग्स इन वन बास्केट. यस, सो इन दैट वन यू विल पुट थ्री नंबर. कौन सा वाला? यहाँ पे लास्ट सेकेंड है, वहां पे तुम थ्री लगाओ. ओके, सो आई हैव एक्सप्लेन यू अप टिल थ्री, रेस्ट यू विल डू बाय योरसेल्फ. ओके, सो हियर वी हैव कंप्लीटेड चैप्टर नंबर 22. ओके, सो योर ग्रामर पोर्शन इज ओवर. सो वी विल मीट इन द नेक्स्ट लेक्चर फॉर द रिवीजन. ओके, टिल दैट बाय बाय, थैंक यू.